के लिए जो लाइट बेबी है, एकदम 2 से 3 महीना का बच्चे को अगर सर्दी खांसी बहुत ज़्यादा परेशान करता है तो उसके लिए रामबाण उपाय। नमस्कार दोस्तों, इस चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, छोटे बच्चे की जो है बॉडी सिक्वेंस प्रॉब्लम होने की वजह से बहुत सारी जो प्रॉब्लम्स उसके अंदर होती है, माँ की वजह से भी होती है। तो अगर खांसी का प्रॉब्लम अगर ज़्यादा हो रहा है, सर्दी ज़्यादा हो रही है, तो हम ये जो है इसे सीज बोला जाता है, कटैया देसी भाषा में हम लोग इसको बोलते हैं। तो कटैये का जो है यूज़ किया जाता है। कटैये को किस तरह से यूज़ किया जाता है हम उसके बारे में आपको बतलाते हैं। प्रकृति प्रदत्त जितने भी प्लांट्स हैं वो टोटल दिव्य औषधियाँ ही हैं। आयुर्वेद में हर एक का अपना अपना प्रयोग है और हर का अपना अपना लाभ है। तो ये सीज जो है, ये कटैया जो है, उसके प्रयोग के बारे में हम आपको बतलाते हैं। तो बच्चे को अगर ज़्यादा खांसी हो गई है, इसको ध्यान रखेंगे, इसकी पत्तियों का यूज़ करना है। ये जो है इसकी पत्तियों को ध्यान रखेंगे कि इसका जो है दूध तोड़ने के बाद, इसका निकालने के बाद दूध जो निकलता है वो आँख में नहीं पड़ना चाहिए। अन्य इसका चमड़ी पे, किसी भी स्किन पे इसका दूध का जो है, ये देखिए इसका दूध का जो होता है, दूध निकलता है थोड़ा थोड़ा, वो नहीं पड़ना चाहिए। इसको सेक लेना है, तवे पे तेल लगा के थोड़ा सा तवे पे सेक लेना है। सेकने के बाद इसको अच्छे से, पहले अच्छे से सरसों का तेल लगाना है पूरा, फिर उसको तवे पे रख के गर्म सेकरी करके उसको सेक लेना। और सेकने के बाद उसके बॉडी पे जो है, छोटे बच्चे के सपोज ये बॉडी है, बॉडी पे इस तरह से 10 मिनट के लिए इस तरह से थोड़ा सा थेरेपी करना है, मालिश करना है। इससे ये जो है, ये टोटल उसका बच्चे के अंदर का जो है वाटर सक्शन को वो पूरा जो है एब्जॉर्ब कर लेगा। इसको इस तरह से थेरेपी भी कर सकते हैं, बच्चे को इस तरह से मालिश भी कर सकते हैं। तो अगर बच्चा आपका ज़्यादा सर्दी से पीड़ित, खांसी से पीड़ित है, तो उसको इसको तवे पे अच्छे से सेक लेना, धो के तवे पे सेक के, और फिर इसमें या तो देसी घी आप लगा रहे हैं तो देसी घी लगाना है, या सरसों का तेल लगा के तवे पे अच्छे से सेकना है। फिर लेके इसको हाथों में, इस पत्ती को इस तरह से ऐसे इसको हाथों में सेकने के बाद पूरा इसको इस तरह से पूरा मलना है। इस तरह से, ये देखिए इस तरह से पूरा मल के, और इसका जो है आपको इसका रस पूरा इकट्ठा करना है। ये देखिए ये रस पूरा इकट्ठा करना है, ये चम्मच से ऐसे रस इकट्ठा कर लेंगे। फिर उसको जो है ये बच्चे को इस तरह से पिलाना है, लेकिन घी में मिला के फिर पिलाना है। बच्चे को सर्दी खांसी की समस्या आपका ख़त्म कर देगा। दोस्तों, सुबह में 7 बजे हम रोज़ नए नए वीडियो आपको हेल्थ से रिलेटेड आपको देते हैं, आपकी स्वास्थ्य से रिलेटेड, और हम आशा करते हैं कि हमारे चैनल को आपने ज़रूर सब्सक्राइब। हेल्थ, ब्यूटी और प्रोडक्ट्स के रिव्यू से रिलेटेड जानकारी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें।